पुरानी वाली फ्रिज ने तो 3 साल बाद मसले करना शुरू किए थे, ये नई वाली फ्रिज ने आते साथ ही मसले नहीं, इसने नखरे करना शुरू कर दिए। इसका दरवाजा ही नहीं फिट आ रहा हमारे लोगों को। अभी भी टाइम है, ससुराल जाके एडजस्ट होना पड़ता है। नहीं करती थी, फिर भूख लगती थी, फ्रिज खोल के खाना मंगवाई है कि नहीं यार ऐसी लेट हो रही है इफ्तारी वास्ते। मेरी दोस्त दी कोला आ रही है यार, मैंने रोजा भी लग रहा है यार, मुझे लगता है घर आज हमारा रोजा खुल जाएगा, बाकी खाना जाके उधर खा लेंगे। खुशी ही इतनी है और गम ही इतना है नई फ्रिज के आने का, पुरानी फ्रिज के जाने का। जल्दी आगे उसकी कॉल आ गई है ना कि पानी पकड़ो, जैसे खुल गया मेरा ख्याल। हां ठीक है ठीक, ओके बाय। फातिमा पानी की बोतल भी डाल, वो कह रही है पानी दे दे। हां पानी भी पकड़े, जल्दी शरबत नहीं ना बनाया हुआ, ठीक है। सो गाइस इट्स माय फुल लुक फॉर टुडे। आज जो है वो इफ्तारी है मेरी फ्रेंड की तरफ, तो मैंने जो है ना ये फर्शी के ऊपर जो है इतना दुपट्टा कैरी कर लिया और हिरा सो रही थी, मैंने चुपके जो है ना उसका बैग भी पकड़ लिया, इसको बिल्कुल नहीं पता। तो भी आपने कमेंट्स में बताना कि मेरी आज की क्लिप कैसी लगी। पागल कैश पकड़ लो, ऊपर वाले को देने, हमारे पास पैसे नहीं है। तुम्हारे पास कैश नहीं है यार? मामा 1000 2000 खुला देना जल्दी यार, जल्दी। 1000 2000 के बीच की अमाउंट 1300 रुपया मामा ने दे दिया यार, चलाक मम्मी।